Hello students, how are you? We have started your fourth chapter from your Flamingo book, and here today I am sending you the sixth lecture of the same unit. Friends, it is a very long lesson, so it is very time consuming, so kindly bear it, okay? Thank you very much. In a last lecture, we had seen that the daughter of the Iron Master had come into the forge. She had brought a fur coat with her, and it was with her valet. When the valet gave him the fur coat, he accepted the coat, and she could not refuse the invitation by the lady, and she accepted the invitation, and she went with the he went with the lady. But while he was riding up to the manor house, he had evil forebodings. While shows continuous tense, and it shows time, and it is a complex sentence. While he was riding up to the manor house, it is a complex sentence. Now let's make it a simple sentence. Please see what changes I am doing. While riding up to the manor house, he had evil forebodings. जब वो मैनर हाउस इतने बड़े घर में राइड कर रहा था वो हॉर्स कार्ट में, तब उसको इविल फोरबोडिंग्स बुरे बुरे ख्याल आने लगे, बुरे विचार आने लगे. व्हाई द डेविल डिड आई टेक दैट फेलोज मनी. पहले तो वो अपने आप पे गुस्सा कर रहा है. व्हाई डिड आई टेक दैट फेलोज मनी. मैंने उस क्रॉफ्टर के मनी 30 क्रोनर्स क्यों चुराए. पहली गलती मेरी वही है. Why the devil did I take that fellow's money? This is an interrogative sentence. Let's turn it into an assertive sentence. Interrogative का assertive करते हैं तो I should not have taken that fellow's money. I should not take that fellow's money. Both the sentences are right. तो मैंने क्या कर दिया, इंट्रोगेटिव का assertive किया. Now I am sitting in the trap and will never get out of it. एक गलती मैंने कर दी, क्रॉफ्टर के 30 क्रोनर्स की चोरी कर दी. अब मैं खुद एक ट्रैप में फंस गया हूं और will never get out of it. Or there is no way to get out of it. The next day was Christmas Eve, and when the Iron Master came into the dining room for breakfast, he probably thought with satisfaction of his old regimental comrade whom he had run across so unexpectedly. The next day was Christmas Eve, and when the Iron Master came into the dining room, दूसरे दिन तो क्रिसमस की इवनिंग आने वाली थी, और जब वो डाइनिंग रूम में ब्रेकफास्ट के लिए आए तो वो उसको पूरा सेटिस्फेक्शन था. किस चीज का सेटिस्फेक्शन था, कि उसका पुराना दोस्त रेजिमेंटल कॉमरेड वॉज देयर विथ हिम, एंड उसको वुम ही हैड रन अक्रॉस सो अनएक्सपेक्टेडली. टू रन अक्रॉस अनएक्सपेक्टेडली तो इसका मतलब होता है किसी को अचानक मिलना. टू मीट समवन एब्रप्टली, किसी को यकायक अचानक मिल जाना, इसका मतलब होता है रन अक्रॉस अनएक्सपेक्टेडली. ही वॉज सो हैप्पी एंड सेटिस्फाइड बिकॉज ही कुड मीट हिज ओल्ड कॉमरेड फ्रेंड अनएक्सपेक्टेडली. उसने कुछ ऐसा तय नहीं किया था, उसने सोचा भी नहीं था कि मैं उसको मिलूंगा, और वो उसको मिल गए. First of all, we must see to it that he gets a flesh on his bones, he said to his daughter. पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि उसके बोन्स के ऊपर फ्लैश आ जाए. फ्लैश आ जाए यानी कि उसकी वो फ्लैशी फेस बन जाए, उसको उसमें कुछ खा के उसके चेहरे पर लाइट आ जाए.
he said to his daughter, who was busy at the table. So what was the daughter doing? The daughter was busy in preparing the breakfast. And then we must see that he gets something else to do than run around the country selling rat traps. और दूसरी बात हमें ये सोचनी पड़ेगी कि वो rat traps sell करने के अलावा और कुछ काम धंधा सोचे. उसके काम धंधे के बारे में हमें कुछ सोचना पड़ेगा. सो पहली चीज उसने क्या बताई, उसको खा पी कर थोड़ा सा उसको आराम करवा के उसके जो बोन्स है, उसके जो स्केलेटन है, उसके ऊपर थोड़ा सा फ्लैश आ जाए और ये जो इधर उधर रेट्रैप सेल करता हुआ इस गांव से उस गांव तक घूम रहा है, तो उसके बदले उसको कोई और बिजनेस हमें दिलाना पड़ेगा. सो वी मस्ट थिंक समथिंग अबाउट दिस फ्रेंड ऑफ माइंड. It is queer that things have gone downhill with him as badly as that, said the daughter. Queer, it means strange. It is strange that एक आर्मी का ऑफिसर, एक आर्मी का सोल्जर और इसकी हालत इतनी बुरी हुई. The thing is very much queer, said the daughter. Last night I did not think that there was anything about him to show that he had once been an educated man. Last night when I met him, there was not a trace of education on his personality. I did not think there was anything about him to show. उसकी पर्सनालिटी में ऐसा कुछ नहीं था जिससे हमें ये पता चले कि ही हैड वंस बीन एन एजुकेटेड मैन. एक बार ये आदमी एक एजुकेटेड पर्सन था, इसके बारे में कोई सोच नहीं सकते. कल रात तो ऐसा कुछ नहीं था उसकी पर्सनालिटी में, उसमें कोई एजुकेशन के कोई निशानी दिख नहीं रही थी. यू मस्ट हैव पेशेंस माई लिटिल गर्ल, आपको थोड़ी धीरज रखनी पड़ेगी. As soon as he gets clean and dressed up, you will see something different. जैसे ही वो क्लीन हो जाएगा और उसकी ड्रेसिंग अच्छी हो जाएगी तो आप उसका डिफरेंस फील करोगी. जब गर्ल ने उसे कंप्लेंट कर दिया कि उसके बाद कोई ऐसा नहीं कह सकता कि एक ये कोई एडुकेटेड पर्सन होगा, पढ़ा लिखा पर्सन होगा, इसके पर्सनालिटी में तो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा था, मुझे तो ऐसा लग ही नहीं रहा था जब मैं उसे पहली बार मिली. तो उसके पापा ने उसे बोला कि जब वो अच्छे से तैयार होगा, उसके अच्छे कपड़े पहनेंगे, तब आपको उसके डिफरेंस को आप फील कर सकोगी. फिर से वो एज सून एज वाला सेंटेंस आ गया. तो एज सून एज वाला सेंटेंस है तो उसमें नो सूनर डिड ही क्या बोला था लास्ट लेक्चर में, गेट्स नहीं आएगा, गेट क्लीन एंड ड्रेस्ड अप देन यू विल सी समथिंग डिफरेंट. तो ये मैंने क्या कर दिया, एज सून एज के बदले नो सूनर का यूज कर दिया. लास्ट नाइट ही वॉज नेचुरली एम्बेरेस्ड, लास्ट नाइट उसकी हालत अच्छी नहीं थी, वो एम्बेरेस्ड था. The tramp manners will fall away from him with the tramp clothes. ये जो tramp manners है उसकी, वो manners भी चली जाएगी. यहाँ वहाँ घूमने की, घुमटकड़ की, ये रखड़पट्टी करने वाले की जो manners होती है, ऐसी जो manners है उसकी. तो tramp का मतलब क्या होता है, हमने पहले डिस्कस कर लिया है. वेगाबोंड जो होता है, जिसका कोई अपना घर नहीं होता है, तो उसकी जो tramp manner है, उसके tramp जैसे क्लोथ्स के साथ चली जाएगी. तब एक बहुत ही स्ट्रेंज इवेंट हुई. क्या हुआ, जस्ट एज ही सेड दिस द डोर ओपन एंड द स्ट्रेंजर एंटर्ड. तो एज सून एज ही कंप्लीटेड हिज सेंटेंसेस ही सो दैट द डोर वॉज ओपन एंड द स्ट्रेंजर एंटर्ड. Yes, now he was truly clean and well-dressed. The valet had bathed him, cut his hair and shaved him. उसका हेयर कट किए गए थे, उसको बाथ करवाया गया था, उसकी क्लीन शेव हो गई थी. Moreover, he was dressed in a good-looking suit of clothes which belonged to the iron master. और उसने किसके कपड़े पहने थे, क्योंकि उसके कपड़े तो इतने गंदे थे तो वो पहन ही नहीं सकता था दोबारा. तो उसने अच्छे से शेव करवाया, उसका हेयर कट करवाया, उसने अच्छे से स्नान किया और उसने क्लीन ड्रेस पहना. लेकिन किसका ड्रेस पहना था, वो आयरन मास्टर का ड्रेस उसने पहना था. ही वॉज ड्रेस्ड इन गुड लुकिंग सूट ऑफ क्लॉथ्स विच बिलोंग टू द आयरन मास्टर. ही वॉर इज वी टू ऑफ वेयर इट मीन्स पुट ऑन, पहनना. ही वॉर अ वाइट शर्ट एंड स्टार्च्ड कॉलर एंड वॉल शूज.
तो जैसा जैसे क्लोथिंग उसका आयरन मास्टर का था, उसके ही कपड़े उसने पहने थे। बट ऑल्दो हिज गेस्ट वॉज नाउ सो वेल ग्रूम्ड, द होल सेंटेंस शोज कॉन्ट्रास्ट एंड इट इज वंस अगेन अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। ऑल्दो हिज गेस्ट वॉज नाउ सो वेल वेल ग्रूम्ड, द आयरन मास्टर डिड नॉट सीम प्लीज्ड। ये दोनों सेंटेंसेस कॉन्ट्रास्ट के सेंटेंस है। कभी कोई गेस्ट अच्छे से कपड़े पहन के आते हैं तो उसका जो होस्ट होता है वो प्लीज्ड होता है, खुश होता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार ऐसा नहीं हुआ क्योंकि ऑल्दो हिज गेस्ट वॉज नाउ सो वेल ग्रूम्ड, द आयरन मास्टर डिड नॉट सीम प्लीज्ड। ही लुक्ड एट हिम विथ पकर्ड ब्रो, उसने अपनी ब्रो को ऐसे पकड़ की, ऐसे अपनी ब्रोज को कनेक्ट करके उसने माइन्यूटली उसके सामने देखा। जब हम किसी को फोकस करके देखना चाहते हैं तो हमारी ब्रोज कैसी हो जाती है, ऐसा उसने किया। ही पकर्ड ब्रो एंड इट वॉज ईजी टू अंडरस्टैंड दैट वेन ही हैड सीन द स्ट्रेंज फेलो इन द अनसर्टेन रिफ्लेक्शन फ्रॉम द फर्नांस ही माइट हैव मेड अ मिस्टेक, बट दैट नाउ when he stood there in broad daylight it was impossible to mistake him for an old acquaintance. acquaintance yani parichay, humne second unit mein ye word seekh liya hai. to usne pakad eyebrows pakad bro se usko dekha aur it was easy to understand that when he had seen the stranger fellow in uncertain reflection from the furnace, वो फर्नांस की जो लाइट आती है उसके रिफ्लेक्शन में जब उसने देखा था तब इट वॉज क्वाइट नेचुरल टू मेक मिस्टेक्स, बट इट वॉज डे लाइट, इट वॉज ब्रॉड डे लाइट एंड देर वॉज नो चांस ऑफ मेकिंग मिस्टेक ऑफ द ओल्ड एक्वेंटेंस। व्हाट डज दिस मीन, ही थंडर्ड, इसका क्या मतलब है? द स्ट्रेंजर मेड नो अटेम्प्ट टू डिसिम्युलेट, सो द स्ट्रेंजर मेड no attempt to dissimulate. Dissimulate, it means to conceal, kuch chupana. So stranger was after all an honest man, so he didn't try to dissimulate the things. Use things ko chupane ki koshish nahi ki. He saw at once that the splendor had come to an end. Jo usko splendor treatment mil rahi thi, uska ab and aane wala hai. To usne kuch chupane ki koshish nahi ki. It's not my fault, sir. I never pretended to be anything but a poor trader, but I pleaded and begged to be allowed to stay in the forge. Meri kuch galti nahi thi. I never pretended to be anything but a poor trader. Maine ek bechara garib trader hone ke alawa aur कुछ नहीं प्रिटेंड किया था। मैंने उसको एक सामान्य व्यापारी, गरीब व्यापारी की तरह उसको प्लीड किया था, बैग किया था, किस चीज के लिए? टू बी अलाउड टू स्टे इन द फोर्ज, बट नो हार्म हैज बीन डन। एट वर्स्ट आई कैन पुट ऑन माय रैग्स अगेन एंड गो अवे, आपको कुछ हार्म नहीं होगा। मैं बुरे से बुरी चीज तो ये होगी कि मैं अपने पुराने गंदे कपड़े पहन लूंगा और चला जाऊंगा, आपको इसमें कुछ नुकसान नहीं होगी। वेल सेड द आयरन मास्टर हेजिटेटिंग अ लिटिल, थोड़ा सा उसको भी खचकाट हुआ कि आज के दिन उस वो आदमी तो बोल रहा था कि मैं वो नहीं हूँ, लेकिन उसने ही इसको ऐसा समझ लिया था क्योंकि लाइट कम थी इसलिए उसने मिसअंडरस्टैंडिंग किया था। Well, said the iron master, hesitating a little, it was not quite honest. Either you must admit that it was not quite honest either. आपने जो किया वो honesty पूरी honesty नहीं थी. Either you must admit that and I should not be surprised if the sheriff would like to have something to say in the matter. The tramp took a step forward and struck the table with his fist. Now I am going to tell you. वो conviction के सामने conviction के साथ वो आया उसके table पर अपना fist लगाया और उसने बोला, Now I am going to tell you, Mr. Iron Master, how things are.
दिस होल वर्ल्ड इज नथिंग बट अ बिग रेट ट्रैप, ये पूरी दुनिया और कुछ नहीं एक बड़ा रेट ट्रैप है. ऑल द गुड थिंग्स दैट आर ऑफर्ड टू यू आर नथिंग बट चीज रिंग्स एंड बिट्स ऑफ पॉक्स सेट आउट टू ड्रैग अ पुअर फेलो into trouble, and if the sheriff comes now and locks me up for this, then you, Mr. Iron Master, must remember that a day may come when you yourself may want to get a big piece of pork, and then you will get caught in the trap. बहुत बड़ा स्टेटमेंट कर दिया है उसने. अब मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रही हूँ. तो आयरन मास्टर ने बोला, आप भी मेरे साथ, आपने मेरे को गलत नहीं बोला है, लेकिन आप भी ऑनेस्ट नहीं थे. अब तो शेरिफ, पुलिस को आने दो और मैं देख रहा हूँ पुलिस क्या करेगी. ओके, तो उसने बोला कि नहीं, मैं आज आपको एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ. रेड ट्रैप सेलर बोल रहा है. He said that the whole world is nothing but a big rat trap. ये पूरी दुनिया एक rat trap है, और हमारे पास जो good things आती है, हमारे comforts आते हैं, वो और कुछ नहीं, हमें फंसाने के लिए cheese rings and bits of pork, उसको हम सबको फंसाने के लिए रखा गया है. और and if the sheriff comes now, और sheriff अभी आता है और मुझे lock करके ले जाता है, तो कोई बात नहीं, लेकिन Mr. Iron Master must remember that a day may come, एक दिन ऐसा आएगा, when you yourself may want to get a big piece of pork, आप भी कोई बड़ी वाला piece of pork में फंस जाओगे, and then you will get caught in the trap, और आप भी trap में फंस जाओगे. इसका मतलब आपके साथ, आपके हाथ से भी कोई मिस्टेक हो जाएगी और आप भी कोई ट्रैप में फंस जाओगे. तो इसके साथ ही आज का लेक्चर हम कंप्लीट करते हैं. नेक्स्ट पार्ट में फिर मिलेंगे. तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स. टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ.